सावन का पावन महीना चल रहा है। हाँ भाई, इसलिए आज की मैं आज प्रकृति के सुकुमार कवि सुमित्रा का मुख्य लंदन से रचित मन भावन सावन, जिसमें अपने सावन के बरसात बादलों का उन्होंने सुंदर चित्रण किया है और साथ ही साथ उन्होंने जनजीवन में सावन को उल्लास भरने का भी उल्लास भरने की भी कामना की। उसी रचना को मैं आप बताओ ना, गाने के माध्यम से जो मर्जी आप बता दो, अरे जो मर्जी यार मैं गाना में अब देर हो गया, जब ना दो जो भी दे दो कुछ बोल दो, समोसे बोल दो। मेघ बरसते हैं सावन के, छम छम गिरती बूंदे तरवर से झनके, छम छम बिजली चमक रही रे उर के घन से, थम थम दिल के तम्मे सपने जगते मन के। इन सारे पंक्तियों को मैंने अपने सुर में बांधा हुआ है। पंखों तेरे फैले फैले पहाड़ों के तल, लंबी अंगली में चौड़े कर तल, तड़ तड़ पड़ती भारी बार की उन पर चंचल, टप टप झड़ती कर मुख में जल बूंदे झलमल, नाच रहे पागल हो ताली के चंदल, झूम झूम महिलाती सुख से विरदल, हर सिंगार झड़ते बेला कली बढ़ती पल पल, हसमुख हरियाली में खग कुल गाते मंगल, पकड़वार की धूर चल पकड़वार की धार झूलता है मेरा मन, आओ रे सब मुझे घेर आओ सावन, इंद्रधनुष के झूलों में झूले मिल सब जन, फिर से आए जीवन में सावन मन बन, फिर से आए जीवन में सावन मन धन मन भावन, फिर से आए जीवन में मन भावन। चलिए।